Hello dear students, welcome to this 8th lecture, unit 5 of development of life skill 2. Hope you will enjoy the lecture. In the previous unit and lecture number 7 or unit number 4, I have discussed about the steps of problem solving and problem solving techniques, where I have discussed the three techniques: trial and error, brainstorming, and lateral thinking. In the today lecture, I will discuss about unit 5, lecture number 8. Here we will discuss about presentation skill. Present under this different types of skill will be learned during this session. So let us start with presentation. The PDF. So here I am presenting my PDF for your convenience. So is it visible? Presentation PDF is visible. Okay. So in this unit में हम लोग presentation skill के बारे में पढ़ेंगे, ठीक ना? इसमें हम जिसमें कि हम ये learn करेंगे कि जो जैसा कि आपके syllabus unit 5 में दिया हुआ है, उसमें dress like audience, posture, gesture, eye contact and facial expression, presentation skills, step, threat, voice and language, volume, speech, inflection, speed, pouch, pronunciation, articulation, language, practice of speech, use of apps like OHP, LCD, projector, whiteboard. इन सारी चीज़ों का डिस्कशन हम करेंगे इस यूनिट में अंडर अपकमिंग थ्री लेक्चर 8, 9 and 10. सो लेट अस स्टार्ट विद लेक्चर नंबर 8, द यूनिट आउटकम. आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ यूनिट और द थ्री लेक्चर 8, 9 and 10, यू विल बी एबल टू प्रेजेंट एनी कंटेंट विथ proper eye contact and facial expression. Eliminate stage frights or stage fears. Use the aids like OHP, that is overhead projector, LCD, that is a liquid crystal display projector, in your presentation. Maintain the appropriate posture and gesture during presentation. Uphold the right volume, pitch, inflection, speed, pause, pronunciation, articulation during presentation. So let us start with introduction. What is presentation? So aap jaisa ki dekh rahe hain, presenting information clearly and clearly and effectively is a key skill to get your message or opinion across. Yani presentation kya hai? Information ko clearly or effectively prapt karne aur dene ka ek within the people tarika hai. First things you do is open PowerPoint. Yadi PowerPoint banaya hai to pehle aap open kar lijiye jo first slide hai usko. Then deliver an inspirational and captivating presentation. Requires a lot of preparation and work. Yani jab aap isko open kar liye, jo first aap PPT banaye hain, chahe jo kuch bhi presentation ke liye banaye hain na, uske baad aap jo start karte hain wo good morning, good afternoon, good evening jo bhi hai usko wish karte hue na, aur ek jo hai ki inspirational aur कैप्टिवेटिंग प्रेजेंटेशन, यानी प्रेरणादायक या मनोरमा प्रस्तुति, मनोरम प्रस्तुति के तौर पे आप उसको प्रेजेंट कीजिएगा. और इसके लिए बहुत ज़्यादा
तैयारी की जरूरत होती है, वर्क का जरूरत होता है, ताकि आपका प्रेजेंटेशन काफी इंटरेस्टिंग हो। तो प्रेजेंटेशन कैन बी डिफाइंड एज ए फॉर्मल इवेंट कैटेगराइज्ड बाय टीम वर्क एंड यूज ऑफ ऑडियो विजुअल एड्स। द मेन पर्पस ऑफ प्रेजेंटेशन इज टू गिव इंफॉर्मेशन, टू परसुएड द ऑडियंस टू एक्ट एंड टू क्रिएट ए गुडविल। ए गुड प्रेजेंटेशन शुड हैव ए गुड सब्जेक्ट मैटर, शुड मैच विथ द ऑब्जेक्टिव एंड शुड बी बेस्ट और शुड बेस्ट फॉर फिट द ऑडियंस एंड शुड बी वेल ऑर्गेनाइज। यानी कि जो प्रेजेंटेशन का डिफिनेशन हम कह सकते हैं कि कैरेक्टराइज बाई टीम वर्क एंड यूज ऑफ ऑडियो विजुअल एड्स। ऑडियो विजुअल एड्स जो भी है, जैसे प्रेजेंटेशन के दौरान बहुत सारे हम लोग ऑडियो और विजुअल एड्स की सहायता लेते हैं, ताकि आपको जो हम कंटेंट समझाना चाहते हैं उसको क्लियरली समझा सकें। द मेन पर्पस ऑफ प्रेजेंटेशन इज टू गिव इंफॉर्मेशन, यानी जो प्रेजेंटेशन देने का जो मेन पर्पस है वो आपको सूचना देना है। जैसे कि हमें आप प्रेजेंट कर रहे हैं, तो कोई यदि प्रॉब्लम होता है तो या कुछ चीज़ आपको नहीं समझ में आता है, तो मैं उसको एग्जांपल देकर या कुछ ऐसा कोई स्ट्रक्चर बता रहे हैं तो उसका मैं इमेज शो करके आपको समझाने की कोशिश कराता हूँ। टू परसुएड द ऑडियंस, या परसुएड ऑडियंस को मनाना है, टू एक्ट एंड क्रिएट गुडविल, या अच्छा गुडविल इनके अंदर क्रिएट करना है, तो इसके लिए भी आपको एक अच्छा प्रेजेंटेशन प्रिपेयर करना होगा, जिसके लिए कि काफ़ी आपको मेहनत करनी पड़ेगी। ए गुड प्रेजेंटेशन शुड हैव ए गुड सब्जेक्ट मैटर, तो अच्छा प्रेजेंटेशन के लिए उसका कंटेंट भी अच्छा होना चाहिए, सब्जेक्ट मैटर भी अच्छा होना चाहिए। शुड मैच विद द ऑब्जेक्टिव, और जो आपका प्रेजेंटेशन का उद्देश्य है उसके साथ वो मैच होना चाहिए। किस पर्पस से आप के लिए आप प्रेजेंटेशन कर रहे हैं उससे आपका ऑब्जेक्टिव मैच होना चाहिए। शुड बी बेस्ट फॉर फिट द ऑडियंस, और ऑडियंस के अकॉर्डिंग होना चाहिए, उनका स्किल, उनका जो व्हाट एवर द लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग ना, उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए। शुड बी वेल ऑर्गेनाइज्ड, और काफ़ी सिस्टमेटिक और वेल ऑर्गेनाइज होना चाहिए, ताकि अच्छे से जो है ऑडियंस उसे समझ पाए। ओवरव्यू, अब ओवरव्यू, पहले प्लानिंग फेज, फिर प्रिपरेशन फेज, देन प्रेजेंटेशन फेज। तो यहाँ हम आज के लेक्चर में प्लानिंग फेज और प्रिपरेशन फेज का डिस्कशन करेंगे, ठीक ना। तो प्लानिंग फेज, प्लानिंग फेज में हम क्या करते हैं, मेक श्योर यू आर क्लियर अबाउट द टॉपिक ना। आप पहले ये श्योर कर लीजिए कि आप जिस टॉपिक पर प्रेजेंटेशन देने जा रहे हैं उस पर बिल्कुल क्लियर हैं ना, कोई एकदम आपका कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर है, कि यदि लोग कुछ पूछते हैं तो उस पर भी आप समझाने में कैपेबल हैं। देन रिसर्च एंड मेक नोट्स, उसको बार बार आप रिव्यू कीजिए ना, और जो पॉइंट आपको प्रेजेंटेशन करना है उसको रिसर्च कीजिए और एक नोट बना लीजिए कहाँ क्या बोलना है। अगेन कंसीडर पॉसिबल क्वेश्चंस ड्यूरिंग क्वेश्चन आंसर सेशन ना, ये भी आप ध्यान रखिए कि जो जब क्वेश्चन आंसर सेशन शुरू होगा लास्ट में, तो क्या पॉसिबल क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, कहाँ से क्वेश्चन रेज किया जा सकता है, इस पर भी आप ध्यान रखिए। अगेन स्ट्रक्चर योर नोट्स, और अपने नोट्स जो है जो आपको प्रेजेंट करना है उसको भी काफ़ी सिस्टमेटिक ढंग से स्ट्रक्चर कर लीजिए। देन डिफाइन योर गोल्स, आप पहले एक गोल अपना डिफाइन कर लीजिए कि क्या करना है आपको, ये सूचना देना है प्रेजेंटेशन के माध्यम से, कि समझाना बुझाना है, कन्विंस करना है, कि ये प्रेजेंटेशन इंटरटेनमेंट के लिए है, मनोरंजन के लिए, ये सब भी आप क्लियर कर लिए। ऑल्सो थिंक अबाउट डेमोग्राफिक्स, ये भी डेमोग्राफिक्स इज द स्टैटिकल स्टडी ऑफ पॉपुलेशन, ये स्पेशली ह्यूमन बींग्स। डेमोग्राफिक एनालिसिस कैन कवर द होल सोसाइटीज और ग्रुप्स डिफाइंड बाई क्राइटेरिया सच एज एजुकेशन, नेशनलिटी, रिलीजियन, एथनिसिटी। तो जब आप प्रेजेंटेशन देने जा रहे हैं और डिफरेंट टाइप्स ऑफ द पीपल आर प्रेजेंटिंग देयर पोजीशन ना, तो आप जब आपको ध्यान रखना होगा कि हर तरह के, हर रिलीजियन बैकग्राउंड से, हर एजुकेशनल बैकग्राउंड से वहाँ लोग रहेंगे, तो आपको डेमोग्राफिक्स का भी पता होना चाहिए। देन लेवल ऑफ एजुकेशन क्या है, ऑक्यूपेशन क्या है ना, इसका एज, जेंडर क्या है, एज क्या है, प्रायर नॉलेज उनकी क्या रही है, देन इंटरेस्ट क्या है, प्रोफेशनल लेवल क्या है, यानी एक चीज़ इसलिए जानकारी जरूरी है कि आप जो चीज़ समझाना चाहते हैं
वो उनके पास इजिली पहुंच जाए। जब इस सब का नॉलेज आपके पास रहेगा तो हर आप बाइलिंगुअल चलिएगा और कभी कभी जो है कि एकदम लो लेवल में इसको समझाने की कोशिश कीजिएगा ताकि हर जो है पार्टिसिपेंट इजिली आपके जो है ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करते हुए वो जो भी आपका आउटकम है वो प्राप्त किया जा सके। अगेन हु इज योर ऑडियंस, ये भी ध्यान देना है कि आपके ऑडियंस क्या है, एक्सपेक्टेशन क्या है उसका, रेलिवेंस जो आप टॉपिक प्रेजेंट पे प्रेजेंटेशन देने जा रहे हैं उसकी क्या रेलिवेंस है, किस तरीके से जो हमारे श्रोता हैं उनको उनके लिए बेनिफिशियल है। जैसे आप ही लोग कई सेमिनार वेबिनार अटेंड करते हैं तो आप जरूर एक माइंड में क्वेश्चन आता है कि हम क्या इसे प्राप्त करेंगे, तो आप डिफरेंट डाइवर्स बैकग्राउंड से और बहुत एक्सपर्ट जो लोग रहते हैं उसके पार्टिकुलर टॉपिक के वो लेक्चर के माध्यम से आपको समझाते हैं कि क्या सिचुएशन है। COVID-19 के चलते अभी एक जो है हम लोग को हमेशा एक वीक में एक प्रेजेंटेशन एटलीस्ट करवाना है और वेबिनार करवाना है जिसमें कि आप काफ़ी एनर्जी से पार्टिसिपेट करते हैं और उस पर क्वेश्चन आंसर भी करते हैं, लर्न भी करते हैं बहुत सारी चीज़ें ना। तो वो उनको ये भी बोला जाता है कि मेरे बच्चे जो हैं वो पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट के हैं और आप कोशिश कीजिए कि बाइलिंगुअल चलिए ताकि ये इजिली आपके कंटेंट को और समझ पाएँ, ठीक ना। देन एटीट्यूड टुवार्ड द सब्जेक्ट, उसके प्रति क्या एटीट्यूड है, स्टेट ऑफ माइंड, लैंग्वेज स्पोकन, तो जो लैंग्वेज बोल रहे हैं जिसके माध्यम से वो समझा रहे हैं ना, उन चीज़ों पर भी फोकस होता है कि ऑल आवर पार्टिसिपेंट आर गेटिंग द मैटर और नॉट। सो ये जैसे कि पिछले एक वेबिनार में कुछ बच्चे ने बोले कि सर हिंदी में बोलिए, जो एक्सपर्ट हमारे आए थे, तो ताकि हम लोग समझ पाएँ अच्छे से, तो एक चीज़ भी ध्यान में रखा जाता है, आपको भी रखना होगा ध्यान में कि जो हम प्रेजेंटेशन जिस टॉपिक पर देने जा रहे हैं और जिसके लिए प्रेजेंटेशन देने जा रहे हैं उसके कैपेबल हो, उसके कैपेबिलिटी के अंदर हो और वो समझ पाए उसके सारे एजुकेशनल बैकग्राउंड, उसकी लिसनिंग कैपेसिटी ना, उसका और जो भी है लेवल को ध्यान में रखकर हमें प्रेजेंटेशन देना होता है। देन प्रिपरेशन फेज, स्ट्रक्चर में ये बहुत इंपॉर्टेंट फेज है, आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा इसमें। पहले तो आप जब स्टार्ट करते हैं प्रेजेंटेशन तो ओपन करते हैं अपना स्लाइड फर्स्ट, तो आप कैसे शुरू करते हैं, जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि हेलो डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू दिस अनदर सेशन और इन दिस 8th lecture, 9th lecture ना होप यू विल एंजॉय द लेक्चर, ये मतलब ये हमारा स्टार्ट करने का है आइडिया। और आप जब स्टार्ट कीजिएगा एज ए स्टूडेंट तो आप इंट्रोड्यूस अपने से करिएगा, हेलो डियर फ्रेंड्स और टीचर्स ना, वेलकम टू दिस इन दिस प्रेजेंटेशन या इन दिस वेबिनार जो भी हो आपका, ठीक ना, आई एम संदीप कुमार या मनीष कुमार ना, डिपार्टमेंट ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग, तो ठीक रोल नंबर इतना, आई एम गोइंग टू प्रेजेंट ऑन दिस पार्टिकुलर टॉपिक। सो जो भी आपका एक दो चार लाइन का आप कंटेंट अच्छे से बना लीजिएगा कि वेलकम, जब हम शुरू में स्टार्टिंग करते हैं तो क्या हमें विश करना है, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, गुड आफ्टरनून, और किस तरीके से हमें स्टार्ट करना है। इसमें बहुत यूट्यूब पे इस तरह के वीडियो हैं, यदि आपको दिक्कत होगी तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं। अगेन प्रेजेंट जो करते हैं तो उसमें ओवरव्यू ऑफ प्रेजेंटेशन, टॉपिक, पर्पस, मेन ऑब्जेक्टिव्स, ये सारा चीज़ ओवरव्यू में होना चाहिए, जिसको हम बोलते हैं कह सकते हैं टेबल ऑफ कंटेंट। उसमें ओवरव्यू में कि आप क्या किस चीज़ पर प्रेजेंटेशन देने आ रहे हैं, उसके अंदर किस किस टॉपिक पे आप डिस्कशन कीजिएगा ना, आपका डिस्कशन का सेंटर कौन कौन पॉइंट होगा, देन मेन बॉडी में आप क्या मेंशन कीजिएगा उसका थोड़ा सा, देन लास्ट में एंड में जो है कि समरी होना चाहिए और मेक रिकमेंडेशन, आप जो आप प्रोजेक्ट किए हैं चाहे जो वर्क किए उसमें आप क्या रिकमेंड कर रहे हैं, क्या सजेशन दे रहे हैं ले रहे हैं और क्या रिकमेंडेशन कर रहे हैं, और वो समरीज में सारा की कि आपने क्या क्या किया उसका मेंशन होगा। अगेन लास्ट में क्लोजिंग कर दीजिएगा, उसके बाद थैंक यू जो स्लाइड है वो ओपन होगा और क्वेश्चन आंसर, जहाँ कि आप एक लाइन ए भी लिख दीजिएगा तो बेटर होगा क्योंकि क्वेश्चन एंड सजेशन आर वेलकम। तो ये क्या करेगा कि इससे मतलब आपसे क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं और साथ में कुछ सजेशन भी दिए जा सकते हैं जो सामने बैठे हैं कि किस तरीके से आप इसको और अच्छे तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं। देन सपोर्टिंग टूल्स, जब आप प्रेजेंटेशन देने जाते हैं तो सपोर्टिंग टूल्स क्या होना चाहिए, पहले स्लाइड होगा, PPT होंगे
प्रेजी होंगे. प्रेजी इज ए हंगारियन प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर. एक्चुअली कंपनी फाउंडेड इन 2009 विद द ऑफिस इन बुडापेस्ट, सैन फ्रांसिस्को, रिया. यानी ये पहले उस समय था 2009 में, जो कि माइक्रो का एक सॉफ्टवेयर था प्रेजी. तो आपको पहले तो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पीपीटी एक बनाना होगा, या ऐसे भी कुछ यदि बना लेते हैं उसको नहीं बना पाते हैं, लेकिन उसको भी आप बना लीजिएगा इजीली, बहुत इजी काम है. एक सेकेंड चीज, इन्फोग्राफिक्स. इन्फोग्राफिक इज ए विजुअल प्रेजेंटेशन ऑफ इंफॉर्मेशन एंड और डाटा. ये जो है इंफॉर्मेशन जो भी आप प्रेजेंट करना चाहते हैं, डाटा, उसको आप एक विजुअल प्रेजेंटेशन देते हैं, उसका एक चार्ट बना देते हैं या डायग्राम बना देते हैं, जिससे कि इजिली लोग उसको चार्ट या डायग्राम को देखकर ही समझ जाते हैं कि आप इसके अंदर क्या बताना चाहते हैं, थोड़ा सा भी एक्सप्लेन करने पर. देन टेबल बनाकर डाटा को, यदि है आपको कुछ डाटा दिखाना चाहते हैं तो उसको टेबल के माध्यम से आप दिखा सकते हैं. अगेन फ्लिप चार्ट. तो फ्लिप चार्ट जैसा कि एक इमेज में बनाया हूँ कि जो है फ्लिप चार्ट इज ए लार्ज पैड ऑफ पेपर बाउंड सो दैट ईच पेज कैन बी टर्न ओवर एट द टॉप टू रिवील द नेक्स्ट एंड इज ऑन ट्राइपैड स्टैंड. सो ये एक ट्राइपैड जो स्टैंड है उस पे इसको यूज किया जाता है, जो थ्री स्टैंड देख रहे हैं, और इसके ऊपर जो है कि एक बोर्ड टाइप बना हुआ, उस पे आगे तो प्रेजेंट कर लिए. ये पहले का जो सिस्टम हुआ करता था, जबकि हमारी टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस नहीं हुआ करती थी, तो एक पेज दिखाए, फिर इस पेज को हम पलट कर पीछे कर दिए, आगे फिर प्रेजेंटेशन आए, ऐसे ही करते जाते थे. अगेन जो है कि जो प्रोज है, इस तरीके का ध्यान रखिएगा कि अपने अंदर थोड़ा सा ऐसा नहीं होना चाहिए कि बड़े बड़े खूब मूंछ रख लिए, इस तरीके के स्टाइल में कर लिए, थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट है, गूगल से लगा लिए, ये प्रेजेंटेशन के दौरान आपको नहीं करना होगा. देन वीडियो यदि कुछ आप दिखाना चाहते हैं बीच में, तो वो किसी स्लाइड में आप डाल सकते हैं कि ताकि आप उस वीडियो के माध्यम से आप जो है कि ये दिखा सकते हैं कि किस तरह के इसका इफेक्ट हो रहा है, कोई भी कहीं से विथ अप्रोप्रिएट रेफरेंसेज. देन हैंड आउट्स जो है आपका सपोर्टिंग टूल्स, आप जो प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, बोल रहे हैं, तो टॉपिक जो वहाँ बुलेट पॉइंट लिखे हैं, कुछ चीज़ नोट किए हुए हैं, जिससे कि यहाँ जब हम इस टॉपिक पर जाएंगे तो हमें बोलना है, तो हैंड आउट भी आपका क्लियर होना चाहिए, और वो भी आप ऑडियंस को प्रोवाइड कर दीजिए ताकि वो इजिली समझ सकें. नोट्स हो है और की कार्ड है, जो कुछ भी है, तो उसको आप जो है सपोर्टिंग टूल्स में रखिए. देन प्रैक्टिस. जब प्रेजेंटेशन आप देने जाते हैं, उससे पहले जो है कि इन फ्रंट ऑफ मिरर आप अच्छे से अपने आप को प्रैक्टिस कर ले, दो और तीन बार प्रैक्टिस करके, और देख लीजिए, अभी तो मोबाइल का ज़माना है, आप प्रैक्टिस करके खुद रिकॉर्ड करके सुन लीजिए, वो यहाँ हमारे में कमी है, इसको हमें इम्प्रूव करना है, ये एक पॉइंट थोड़ा सा हमें और ज़्यादा मजबूत करना. तो खुद यदि हम अपना वीडियो खुद देखते हैं ना, तो हमें गलतियां पता चलती है. इवन हम भी जो आपको लेक्चर लेते हैं तो रिकॉर्ड होता है, उसके बाद देखते हैं ताकि हमें भी पता लगती है कि वो मैंने तो यहाँ गलत लाइन बोल दिया, ये मेरा पॉइंट ये रहा. इसीलिए तो मैं आपको डाउट का भी देता हूँ ना, इसको देखिए, उसके बाद जहाँ नहीं समझ में आया उसको डाउट में पूछ लीजिए. देन रिकॉर्ड योर सेल्फ ना, जैसा कि मैंने अभी बताया कि आप रिकॉर्ड योर सेल्फ करके भी सुनिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ अपना उनके सामने प्रैक्टिस कीजिए, वो भी आपको बताएंगे कि आपका एक पॉइंट कमजोर है, इसको और इंप्रूव कीजिए. बॉडी एंड वॉइस. एक्चुअली जो वॉइस होना चाहिए, स्पीक विद कॉन्फिडेंस एंड एंथुसियाज्म. यानी जब आप बोलिए तो एक कॉन्फिडेंस दिखना चाहिए, और कॉन्फिडेंस तब आता है जब आपके पास नॉलेज है, और नॉलेज के लिए यदि अभी आपने पूरा प्रिपरेशन किया है और पूरे एनर्जी के साथ, पूरा जो है कि अंदर से उत्सुकता दिखे जब आप प्रेजेंटेशन कर रहे हैं, जब बोल रहे हैं तो. देन स्पीक नाइदर टू स्लोली नॉर टू फास्ट. जब आप बोल रहे हो तो न तो ज़्यादा स्लोली बोलिए और न ही ज़्यादा फास्ट बोलिए, मध्यम मार्ग, जैसा कि महात्मा बुद्ध ने भी बोला था कि आप मध्यम मार्ग को अप्लाई कीजिए. तो ये ध्यान रखना है कि आपको मिडिल में बोलना, न फास्ट बोलना है न स्लो बोलना है, एकदम मध्यम मार्ग को अप्लाई करके ना एवरेज स्पीड से बोलना. यूज पाउज, कहाँ हमें रुकना है, कहाँ हमें नहीं रुकना है, कि ना इस ये भी ध्यान रखना है. स्पीक लाउड इनफ ना, काफ़ी आप लाउडली बोलिए ताकि जो बैक बेंचर है या सबसे ज़्यादा लास्ट बेंच पर बैठा हुआ है, वो भी आपके बात को आसानी से सुन पाए. आर्टिकुलेट वेल ना, जो आप समझाना चाहते हैं, जो आप बोलना चाहते हैं, उसको क्लियरली साफ साफ स्पष्ट शब्दों में बोलिए,
ना, ताकि जो है कि किसी प्रकार का समझने वाले को दिक्कत ना हो. लुक अप द प्रोनाउंसिएशन ऑफ वर्ड्स यू आर अनश्योर अबाउट. यदि कोई वर्ड है, जैसे कि हम लोग भी कभी कभी नहीं ध्यान आता है तो उसका प्रोनाउंसिएशन करने में ये हो जाता है, तो आप जब प्रेजेंटेशन देने जा रहे हैं तो उस वर्ड को प्रैक्टिस कर लीजिए, 2-3 बार याद कर लीजिए, ताकि प्रेजेंटेशन के टाइम में किसी प्रकार का दिक्कत ना हो. ठीक ना, ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होता है. अगेन बॉडी लैंग्वेज, बॉडी लैंग्वेज का भी मैंने कई बार बताया था कि आपका टाक तो सिर्फ जो है कि जो बोलते हैं वही बताता है, लेकिन आपका वाक और बॉडी लैंग्वेज बहुत चीज़ों को यहीं बयां कर देती है. तो गेस्चर, स्माइल, मेक आई कॉन्टेक्ट ना, ये सारी चीज़ें एक पॉजिटिव जो है इमेज बनाता है कि आप किसी से हेलो हाय करते हैं, तो थोड़ी सी जो है कि मिल्ड स्माइल होनी चाहिए फेस पर. देन पॉइंट आउट इम्पोर्टेंट आइटम्स ऑन द स्क्रीन. यदि स्क्रीन पे आप प्रेजेंट कर रहे हैं तो कुछ महत्वपूर्ण आइटम जिसको आप हाईलाइट करना चाहते हैं तो आप उसको पॉइंट आउट जरूर किया कीजिए. जैसे आपका कर्सर है तो इसको स्क्रीन को हाईलाइट, तो ऐसे ऐसे करके आप बता सकते हैं कि ये पॉइंट है. जैसे हम बता रहे हैं कि स्टैंड अपराइट, तो स्टैंड अपराइट देखिए यहाँ पे एकदम सीधी खड़ा होती है ना, एकदम सीधा. तो ये सारी चीज़ों को आपको पॉइंट करके हाईलाइट करना होगा ना. ड्रेस टू द ऑडियंस और ड्रेस टू द सॉरी ओकेजंस. आप देखिए कि किस अवसर पर हम गए हैं और उसके लिए किस तरह की ड्रेस की जरूरत थी, उसके अकॉर्डिंग आपका ड्रेस होना चाहिए, वेल ड्रेस होना चाहिए, ताकि एक जो है पॉजिटिव और इफेक्टिव इमेज बना सके प्रेजेंटेशन के दौरान. बी डायनेमिक्स और मेक डिफरेंसेस. ऐसा नहीं कि बस एक जगह खड़ा हो गए और स्लाइड पढ़ना शुरू कर दिए, थोड़ा सा डायनेमिक्स रहिए, थोड़ा हल्का सा मूवमेंट कीजिए अकॉर्डिंग टू द जो है कि सिचुएशन, अपने हाथ को जो है कि स्लाइड को और अपने बॉडी को उसका मूवमेंट भी करते रहना है. ठीक ना, सांकेतिक शब्दों में जैसे अप दिखाना है तो ऐसे बोल दिए, डाउन दिखाना, ये सारी चीज़ें जो है कि सांकेतिक तौर पर आपको इसको ये करना है, मतलब दिखाते रहना है डायनेमिक डिलीवरी के तौर पर. तो बस इतना ही इस लेक्चर में, बाकी इसके आगे प्रेजेंटेशन डे का डिस्कशन हम 9th लेक्चर में, अगले लेक्चर में करेंगे. तो यदि आपका कोई क्वेश्चन है तो आप यहाँ पूछ सकते हैं, नहीं तो फिर जो है कि जो मैं डाउट क्लास आपका लेता हूँ इसको अगर वीडियो आप वॉच कर लेंगे तो फिर उसमें आप पूछ सकते हैं. ठीक ना, ओके. तो आप अपना वहाँ भी, तो फिर मैं अपना स्टॉप कर रहा हूँ स्क्रीन शेयरिंग, और यदि कोई आपका डाउट है तो आप यहाँ भी पूछ सकते हैं, और नहीं तो फिर जो है डाउट क्लास में अपना नोट कर लीजिए, वीडियो देखने के बाद सारे डाउट को नोट कर लीजिए, फिर हमसे वहाँ डाउट क्लास में आप पूछ सकते हैं. ओके, थैंक यू वंस अगेन.